ਢਾਂਡਾ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰੀਸ਼ ਰਾਏ ਢਾਂਡਾ ਜੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਉੱਤਰ ਦੇ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਬਕਾ ਡਿਪਟੀ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ਲੇਡੀ ਪਿਛਲੇ ਇੱਕ ਸਾਲ ਤੋਂ ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਧਰਨੇ ਤੇ ਬੈਠੀ ਹੈ ਉਹ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾ ਰਹੀ ਹੈ ਵੀ ਮੇਰਾ ਰੇਪ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਤੇ ਕੁਝ ਆਲਾ ਅਫਸਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਏ ਤੇ ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਉੱਥੇ ਲੜਾਈ ਲੜ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਲੜਾਈ ਆ ਖਬਰਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਉਸ ਲੇਡੀ ਦੀ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈ ਮੈਂ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਹੈਗਾ ਤੇ ਉਸ ਲੇਡੀ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਜਦੋਂ ਤਰਜਨੀ ਹੋ ਰਹੀ ਤਾਂ ਉਸ ਲੇਡੀ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਜਿਪਸੀ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਦਿੱਲੀ ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਧਰਨੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੜੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਜਿਪਸੀ ਉੱਥੇ ਅੱਗ ਲਾਈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਦਰ ਦਰ ਭਟਕੀ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਵਕੀਲ ਵੱਡੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਵਕੀਲ ਹਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰੀਸ਼ ਰਾਏ ਢਾਂਡਾ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਢਾਂਡਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਲੇਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਦੋਂ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਲੇਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਕਦੋਂ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਦਰਜ ਕਰ ਜੇ ਕੋਈ ਦੋ ਸਕੇ ਭਰਾ ਜਿੱਤਦੇ ਆ ਤਾਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਵਾਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਤਾ ਕੇ ਭੇਜਦੇ ਆ ਔਰ ਇਹ ਗਿਨੀਜ਼ ਬੁੱਕ ਆਫ ਵਰਲਡ ਰਿਕਾਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਂ ਦਰਜ ਹੋਇਆ ਵੀ ਇੱਕ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਸਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁਰਸੀ ਖਿੱਚ ਲਈ ਹੈ ਬਸ ਵੀ ਬੈਨ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਐਮ ਐਲ ਏ ਵਾਲੀ ਕੁਰਸੀ ਵੀ ਉੱਥੇ ਬੈਠ ਨਾ ਸਕੇ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮੈਂ ਔਰ ਰਾਜਨੀਤੀ ਜਿਹੜੇ ਵਿਰੋਧੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕਰਦੇ ਆਏ ਆ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਲਜ਼ਾਮਬਾਜ਼ੀਆਂ ਕਰਦੇ ਆਏ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹੇ ਉਹ ਵੇਰਕਾ ਮਿਲਕ ਪਲਾਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਬੈਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਖੁਲਾਸੇ ਕੀਤੇ ਸੀ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਦੁੱਧ ਦੀ ਮਿਕਸਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਸੰਗੀਤ ਧਰਾਵਾਂ ਦੇ ਹੇਠ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਦਰਜ ਕੀਤੀ ਗਈ ਔਰ ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਹੈਰਾਨੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪੱਤਰਕਾਰ ਸਾਥੀ ਸੁਣ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਜਿਹੜੀ ਥਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਮਾਮੂਲੀ ਲੜਾਈਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 57 ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਔਰ ਉਹਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਮਾਣਯੋਗ ਐਸ ਡੀ ਐਮ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਆ ਡੀ ਐਸ ਪੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਆ ਔਰ ਉਹ 751 ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਬੈਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਲੈਣੀ ਪਈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਲੜਾਈ ਹੋਈ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਢੋਲੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਔਰ ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਨਾਲ ਕਹਿਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਦੇ ਸੀ ਪੀ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਮਰਾਂ ਨਗਰ ਡਰਟੀ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਸਭ ਤੋਂ ਮਾੜੀ ਗੰਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹੇ ਢਾਂਡਾ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰੀਸ਼ ਰਾਏ ਢਾਂਡਾ ਜੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਉੱਤਰ ਦੇ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਬਕਾ ਡਿਪਟੀ ਸੀ ਐਮ ਸਾਹਿਬ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ਲੇਡੀ ਪਿਛਲੇ ਇੱਕ ਸਾਲ ਤੋਂ ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਧਰਨੇ ਤੇ ਬੈਠੀ ਹੈ ਉਹ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾ ਰਹੀ ਹੈ ਵੀ ਮੇਰਾ ਰੇਪ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਤੇ ਕੁਝ ਆਲਾ ਅਫਸਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਏ ਤੇ ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਉੱਥੇ ਲੜਾਈ ਲੜ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਲੜਾਈ ਆ ਖਬਰਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਉਸ ਲੇਡੀ ਦੀ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈ ਮੈਂ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਹੈਗਾ ਤੇ ਉਸ ਲੇਡੀ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਜਦੋਂ ਤਰਜਨੀ ਹੋ ਰਹੀ ਤਾਂ ਉਸ ਲੇਡੀ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਜਿਪਸੀ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਦਿੱਲੀ ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਧਰਨੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੜੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਜਿਪਸੀ ਉੱਥੇ ਅੱਗ ਲਾਈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਦਰ ਦਰ ਭਟਕੀ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਵਕੀਲ ਵੱਡੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਵਕੀਲ ਹਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰੀਸ਼ ਰਾਏ ਢਾਂਡਾ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਢਾਂਡਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਲੇਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਦੋਂ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਲੇਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਕਦੋਂ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਦਰਜ ਕਰ ਢਾਂਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਆਹ ਲੇਡੀ ਜਿਹੜੀ ਬੈਠੀ ਆ ਉੱਥੇ ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਣਯੋਗ ਸਾਬਕਾ ਡਿਪਟੀ ਸੀ ਐਮ ਸਾਹਿਬ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਜੀ 'ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮਬਾਜ਼ੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੈਂਗ ਰੇਪ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਏ ਆ ਔਰ ਉਸ ਲੇਡੀ ਵੱਲੋਂ ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਔਰ ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਜਿਪਸੀ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਦਿੰਦੀ ਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਧਰਨਾ ਲਾ ਰਹੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਸ ਪੀੜਤਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਪਦੇ ਮੁਖੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਬਹਿ ਰਹੇ ਇਹ ਸਿਰਫ ਰਾਜਨੀਤੀ ਜਿਹੜੀ ਝੂਠ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ ਜੋ ਇੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੇਵਕੂਫ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪਦੀ ਟਿਕਟ ਲੈਣ ਲਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਅੱਜ ਉਹ ਝੂਠ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦਾ ਪਰਦਾਫਾਸ਼ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਬੈਂਸ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨ ਲਈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਸੰਗੀਨ ਧਰਾਵਾਂ ਦੇ ਹੇਠ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਧਰਾਵਾਂ ਦੇ ਹੇਠ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਚੇ ਦਰਜ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਕਦੇ ਮਾਈਨਿੰਗ ਦਾ ਕਦੇ ਬਰਗਾੜੀ ਦੀ ਜੋ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਕੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਪਰਚਾ ਵੀ ਬੈਂਸ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਔਰ ਮਾਣਯੋਗ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾ ਕੇ 751 ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਲੈਣੀ ਪੈ ਗਈ ਔਰ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹੀ ਝੂਠ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਤੁਹਾਡੇ ਆਲਾ ਆਗੂ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਆਤਮ ਨਗਰ ਤੋਂ ਟਿਕਟ ਪਾਉਣ ਲਈ ਵੀ ਸਾਨੂੰ MLA ਬਣਾ ਦਿਓ ਬਸ ਅਸੀਂ MLA ਬਣ ਜੇ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੂੰ ਖੜਾ ਕੇ ਨਕਲੀ ਇਲਜ਼ਾਮਬਾਜ਼ੀ ਕਰਵਾ ਕੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬੈਂਸ ਨੂੰ ਡੀਫੇਮ ਕਰ ਲਈਏ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬੈਂਸ ਅੱਜ ਸੱਚ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਜਿਹੜੀ ਕਦੀ ਦਬਾਈ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਲਿਓ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਦਬਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਸਮੁੱਚੀ ਲੋਕ ਇਨਸਾਫ ਪਾਰਟੀ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਕਰਵਾਈ ਆ ਔਰ ਕੋਰਟ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਭਰੋਸਾ ਮਾਣਯੋਗ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਰੱਬ ਹੈ ਔਰ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਰੀ ਹੋ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਵੀਰ ਆਪਣੇ ਪਹਿਲਾਂ
बादल साहब की गिरफ्तारी कदों करवानी है? तो तुम ढांडा साहब मैं पुछदा भी तुम कदों सरेंडर करोगे? जी लेडी जी बेचारी इन वालों पड़ताड़ित की हुई जर्मनी भज गई, जिन्हों इंसाफ ही नहीं मिल पाया, जिन्हें श्रेयाम लिखा भी हरीश राय ढांडा ने मैनू फ्रंटियर साइकिल वाले के दफ्तर भेजा और उन्होंने चिट्ठी लिखी है भी ये साढ़े दोनों वास्ते बहुत फायदेमंद हो सकती है। ये मैं नहीं बोल रहा, एक कोर्ट के जोड़ा लग्या हुआ लेडी का बयान बोल रहा, उन्हें ढांडा साहब के बारे ये गल् कही। उदो ढांडा साहब पार्लियामेंट सैकटरी होंगे सी, उन्होंने आपका पोलीटिकल पावर यूज़ करके इस केस के बाहर निकले और श्रोमणी अकाली दल ने इन्होंने सवाल पूछे भी ढांडा साहब थोड़ी ये की इनवॉलमेंट है। ढांडा साहब उन्होंने जवाब उन्होंने दिता से, वो भी जवाब साढ़े को आ गया, वो जवाब सूँ असी मीडिया मूहे रखा। और शरेआम उस लेडी ने ढांडा साहब के इल्जाम लाए भी मैं किमें प्रताड़ित किया गया, मेरे ना किमें धक्का किया गया, मेरे ना किमें गैंगरेप होया, तो वे बारे ढांडा साहब क्यों नहीं बोलते? वे बारे ढांडा साहब मैं तो लगता जिन्ने श्रोमणी अकाली दल के अज आगू उसे पहुंचे से आशु जी के घर के बार घेरन, पहला तो उन्होंने ढांडे के घर के बार धरना लाना चाहिए भी तू पहला ये बारे तो भाई तुम दस दौ भी आह की है। देखो ये उन्होंने मदर लड़ रही है कोर्ट के लेडी नू डरा के इन्ना दबाव तो पा दिता गया, वो इतों चट के जर्मनी चले जा चुकी है। हुण उन्हां दी मदर ये इलैक्शन लड़ी, उन्होंने मदर ने कोर्ट के केस लड़िया, उस तो बाद कोर्ट ने जिहड़ा फ्रंटियर साइकिल वाले नू सज़ा सुनाई और इन्होंने आपका पोलीटिकल उदों मंत्री सी सरकार सी सारा कुछ कर सकते सी, इन्होंने आपकी पोलीटिकल पावर वरत के आपका नाम बाहर कढ़ाया। पर मैं दसना चाहना तुम जिन्नी मर्जी कोझियां हरकतां कर लो, जिन्नी मर्जी तुम इल्जामबाजी कर लो, जिन्नी मर्जी तुम एफ आई आरस करा लो, पर पंजाब के लोगों को पता भी सरदार सिमरजीत सिंह बैंस एक चमकदार सितारा है, उन्होंने उपर पहले भी बहुत सारे एफ आई आर दर्ज हुई ने, तो एक कोई नवी एफ आई आर दर्ज होर करा लिया, तो अगे होर भी करवाएंगे ये भी समझा देना। जब ये आरोप लग्या तो बैंस साहब शायद तरन तारण वाल से उदो पानिया के किसी संघर्ष में लैके लड़ाई कर रहे थे, उदो बैंस साहब का बयान आया कि मैं इतों फ्री हो जावा, मैं दुध का दुध पानी का पानी 15 दिन के अंदर अंदर कर दूँ। देखो असं तो करते हैं, इन्ना विलंब क्यों? असं तो करते हैं, दुध का दुध पानी का पानी करन दा मतलब की सीगा? तुहानू असीं तुहानू पहले दिन दस्सिया वी इहदे पिछे चाल की आ, असीं फस्ट डे असीं उदों तरन तारण नहीं सी, असीं फिरोजपुर तों निकले सी, उदों असीं दस्से सी वी चाल की उदों मानदा नहीं सी कोई, इहदे पिछे श्रोमणी अकाली दल आ, क्योंकि उदन कल्ली लेडी बैठी सी, उदों किसे नूं नहीं पता सी पिछों कौन टैकल कर रहा। बाद दे विचों जदों साडी यात्रा खत्म हुई है, यात्रा दे विच विघन पाउण लई इन्हां ने सारा कुछ कीता, असीं बाद चों नशर कीता वी इह सारा कुछ अकाली दल करवा रहा, और बाद दे विच तुहाडे सामणे आ अज्ज कौन की कर रहे हैं वो तुहानू चंगी तरह नॉलेज आ, अज्ज कौन अज्ज बैरीकेड टप टप के छाला मार रहे सी भंगड़े पा रहे सी वो कौन सी? वो श्रोमणी अकाली दल सी, क्योंकि बैकफुट ते पिछे श्रोमणी अकाली दल ने जो देखा भी पिछे रह के कुछ नहीं हो रहा, हुण सानू सामने आके लड़ाई लड़नी पैनी है। बैंस साहब दफ्तर ही बैठे ने जी रूटीन दे काम कर रहे, मीडिया सामने क्यों नहीं आ रहे? देखो जदों मर्जी तुसीं मीडिया उत्थे जदों मर्जी जावे, अगे भी आउंदी है हुण भी जाओ, वह दफ्तर बैठे आपदा दफ्तर दे विच रोजाना जिवें पहला काम चलदा सी सुविधा सेंटर चलदा सी उवें ही चल रहा, तो बैंस साहब दफ्तर बह के सवेरे काम करते शाम नू काम करते है, मीडिया जदों मर्जी जा सकदी आ। कल दी हाई कोर्ट दे विच जिहड़ी हैगी आ 15 तरीक सानू माणयोग हाई कोर्ट के उपर बहुत विश्वास है, जिवें सानू अज तक हाई कोर्ट माणयोग हाई कोर्ट सानू बरी करदी आईआं ने सारे केसां दे विच, और इस तरह सानू इसे इस केस दे विचों वी असीं पाक साफ हो के बाहर निकलांगे, सानू कोर्ट के उपर पूर्ण जिहड़ा विश्वास है, साडे लई रब समान है कोर्ट, क्योंकि जे कोर्ट अज ना हुंदी जज कोर्ट ना हुंदी तां शायद अज जो अकाली दल दे विच तुहानू याद होगा जिहड़े कैप्टन जिहड़े जिन्हां नू बस ते अपने ट्रक साले रौन दिता गया सी, अज बैंस साहब का वो हल इन्होंने कर देना सी, ते अज भी करना चाहते, अज भी कैप्टन कंवल जी का हल करना चाहते। देखो अकाली दल का जोर लग्या है, पहले दिन तो असीं रौला पाउंदे सी मानदा नहीं सी कोई भी ये पिछे अकाली दल है, वो असीं मीडिया ने भी यही कहा सी भी पिछों अकाली दल सारा कुछ गेम प्लान कर रहे आ, जिहड़े लोकल लीडर इन्हां दे लुधियाणे दे जिहड़े एम टी खाली भांडे एम टी बकट्स वह कर रहे आपदी सीटां बचाउण लई, और वो मूहरे आ गया सारा कुछ थोड़े सामने नशर हो गया, अज जिहड़े बैरीकेड ते छाला मारदे फिरदे आ, जिहड़े उत्थे धरने लाउंदे फिरदे आ, कौन ने? अकाली दल दे लीडर आ, पोलीटिकली मोटीवेटड सारे पंजाब दे लोकां नूं चानणा हो गया भी सारा कुछ ये पोलीटिकली मोटीवेटड होया, जे अज तक जिन्हें परचे होए सारे अकाली दल की सरकार दे विच होए, क्योंकि बैंस साहब ने इन्हां दी जिन्नी अकाली दल की लुधियाणे दे विच लीडरशिप सी सब उन्होंने खूंजे लाती सी, सब नूं हराता सी, अज जे
पार्टी के पिछे साड़ी वोट परसेंटेज खड़ी है जो लुधियाने के साथ दबदबा आया तो उन्होंने भी चंगी तरह पता है भी असं किन्नी सीटा से मार इन्हों मार दें तो गो दुख दुख उस गल का इन्हों दुख उस गल का भी इन सीटा से मार क्यों मार रहे हैं साढ़े एम एल ए नहीं जित पा रहे देखो असं कहना भजे हैं जहाँ तो अभी भज गए शहर छड़ गए देश छड़ के भज गए हैं फिर तो सानू कहो तुसी अभी तो बैठे आ गए तो मर्जी कर लो गिरफ्तार भाई हले 15 तरीक है 15 तो बाद सारा कुछ होना देखो जो फिर एफ आई आर नहीं होनी फिर एफ आई आर नहीं होनी जे नहीं नहीं वह रुकी रही ना फिर ये कहते रुकी हुई सी जी ढांडा साहब उत्थे जाके थाने के बाहर रौला पाते रहे भी कांग्रेस करा रही है जी कांग्रेस रोकी हुई है फिर वो कितना होगी जब कांग्रेस ने रोकी होंगी तो एफ आई आर तो रुकी रही फिर 15 तक ही रुकी रही हले हले 10 तरीक की एफ आई आर हुई है 10 तरीक की एफ आई आर हुई हुई है और 15 तरीक माणियो हाईकोर्ट के हैगी है जे चाहते तो 15 तक रुक जाती फिर एक बिल्कुल लोगों सामने झूठ बोलिया जा रहा लोगों भड़काया जा रहा मुद्दों तो घबराहट यह है भी लुधियाने का जोड़ा सर्कल साढ़ा जी 16 सीटा से सब तो ज़्यादा मार लोक इंसाफ पार्टी करती है लुधियाने दी वो तकलीफ है भी वह कितने हूँ ज इना सुपड़ा साफ हो चुका अकाली दल का सारिया सीटा हार गई एक सीट जीती वही बाई इलैक्शन के पता भी 2022 के फिर आ कुछ होना सो उन्होंने ढा लाने वास्ते अजय सारा ड्रामा रचा जा रहा है साहब एक होर बीबी ने इल्जाम लाया है मुद्दा सामने आया कि कहते हो कि वो भी एक राजनीतिक चाल है देखो एक नहीं हले कई ने एक नहीं कई आनी है और तुसी आ देखो भी सारिया बीबिया अकाली दल लैके आ रही मतलब हैरान हाँ भी अकाली दल ने यह जी कि सैटिंग अकाली भी अकाली दल लैके आ रहे वो पिछे भी अकाली दल मैं हैरानी इस गल की आ भी इन्हों एडवांस के सारी बीबिया का नाम पता एडवांस के सारे बीबिया वालों लाने वाले इल्जाम पता क्योंकि सारा कुछ इन्हों वालों पहला ब्लू प्रिंट तैयार कर लिया गया भी उन्होंने किदा किदा असी चाल खेडनी है और लोगों सामने क्लीयर हो चुका दूजी बीबी आने तो बाद भी वाकई सारा कुछ झूठ की राजनीति और उन्होंने मैं कहना सब तो हेठले पद्धर की राजनीति इनू कहते हैं जो सानू जनानियों के चूड़िया का सहारा लेना पवे मोटे का सहारा लेना पवे क्योंकि वोटा जो नकारते वोटा च खाली करता लोगों ने हूँ इधरले पासे आना चाहते भी इधरों आके असी कित एम एल ए की कुर्सी खिंच लीए बैंस साहब वाली पर नहीं खिंचनी दोबारा लेडी जो इल्जाम लगा रही है अज एफ आई आर करा रही है वह 14 बारी बलात्कार करवा रही है भी एक यह जी औरत कोई बच्ची नहीं सी 15 साल की 16 साल की वो बच्चे ने 20-22 साल के बच्चे ने बेटे ने वो कोई एक बारी दफ्तर गई 2 बारी दफ्तर गई 3 बारी दफ्तर गई किन्नी बार 14 बारी वो दफ्तर गई दफ्तर जाके उ बलात्कार होया उन्हें ज़्यादा आवाज़ क्यों नहीं उठाई उन्होंने कोई किया गया सी भी हाँ ब्लैकमेलिंग सी जब ब्लैकमेलिंग सी तो इन्हें क्यों नहीं आवाज़ उठाई अच अकाली दल रल मिल के ये सब कुछ हो रहा जी दूसरी लेडीज आ बारे भी थोड़ा दसागे कुछ साढ़े को है भी वो स्कूल की एक टीचर है वो बच्चों की सिखाऊगी जी लेडीज आप इस तरह की होगी वह बच्चों अगे की दसूगी बैंस वीर जी के उपर इल्जाम हले होर भी लगने ने लेडीज तैयार ने सारे ढांडा साहब में मैं यही पूछूंगी जी सुखबीर बादल ने भांडे मांदी सी उन्होंने घर के लेडीज जंतर मंत्र से धारना लाई बैठी आ कैंस वीर जी ने दस दिता तू भी उस जनानी हले तक इंसाफ क्यों नहीं मिले क्यों नहीं अकाली दल का कोई भी बंदा उत्थे पहुंचा इस तरह ही सुचा सिंह लंगा जिन्हों जेल पहुँचाएगा उदू बाद घोड़ी से बिठा के उन्होंने वधिया तरीके लैके गया उस टाइम अकाली दल कित्थे सी अज बहस ही क्यों दिख रहा इन्होंने जिथे बहस रेड़ मारता उत्थे चिट्टा बेचता जी जिथे इन्हों लगता भी असं इतने हार दिया हूँ इन्हों पता सी भी असं हल्के हार रहे हैं आत्मनगर चो हूँ जी ये बलात्कार ही हो गया बलात्कार भी एक बारी होता हूँ 2 बारी 3 बारी मैं यही कहूँगी इन्होंने एक औरत शर्मनाक तरीके सारिया औरतों शर्मसार कर दिता गया मैनू ये समझ नहीं आती ये इन्ना गिर चुकी ने इन्होंने हद करती है देखो इन्होंने तैयार की होंगे बीबिया ने जड़िया जो कड़वल साहब कह रहे हैं तो कड़वल साहब नाल सी उस टाइम मैं ये भी दस दिन कड़वल साहब नाल सी बलात्कार टाइम नाल बैठे सी यो दसन मैं कड़वल साहब जे बैठ नाल सी तो मैं मैनू लगता भी हाँ फिर एक दूए नाल ही बैठे होंगे कट्ठे वो कुछ जी दूसरी बीबी है ना
मैं दसना चाहूँगी मेरे को फोटो ने तुम वो दस्यो भी बच्चों पढ़ाने के लायक हैगी है बच्चों की शिक्षा दूगी एक सिस्टम आ सियासत आ और कुछ नहीं है।